25 বছরের বন্ধুত্বের সুযোগ নিয়ে প্রায় পনেরো লক্ষ টাকার প্রতারণার অভিযোগ উঠল এক ব্যক্তির বিরুদ্ধে অভিযুক্তের নাম তুষার সোমানি ঘটনাটি ঘটেছে বাগডোগরায় জানা গিয়েছে দীর্ঘ পঁচিশ বছর ধরে বাগডোগরা স্টেশন মোড় সংলগ্ন এলাকায় পরিবারের সঙ্গে বসবাস করছিলেন তুষার সোমানি অভিযোগ ব্যবসার জন্য একাধিকবার দীপক পাজিওয়ারের কাছ থেকে লক্ষাধিক টাকা ধার করেন তুষার বন্ধুত্বের খাতিরে তুষারকে ধার দেন দীপক এরপর এগ্রিমেন্টের মাধ্যমে টাকা ফেরত দেওয়ার কথা হয় সেই মতো তুষার তিন ভাগে ১৩ লক্ষ চল্লিশ হাজার টাকার চেকও দেয় দীপক বাবুকে তবে সেই চেক বাউন্স খাওয়ার পরেই সন্দেহ হয় দীপক বাবু এরপর দেখেন তুষার সমানে বাগডোগরা থেকে পরিবার সমেত দিল্লিতে চলে গিয়েছে অভিযোগ লক্ষাধিক টাকার প্রতারণা করে বাগডোগরা ছেড়ে চলে গিয়েছে তুষার সমানে সে অন্যান্য কয়েকজনের সঙ্গেও একই ঘটনা ঘটিয়েছে বলে অনুমান দীপকের দীপক বাবু জানান পঁচিশ বছরের বন্ধু তুষার ছোট থেকেই একই স্কুলে পড়াশুনো করেছে দুইজন যদিও টেলিফোনে আরসিটিভি সংবাদের প্রতিনিধি তুষার সমানের সঙ্গে যোগাযোগ করলে তিনি জানান অবশ্যই দীপক বাবু টাকা পান আমার কাছ থেকে তবে ১৩ লক্ষ নয় আমি তাকে ১৪ লক্ষ চল্লিশ হাজার টাকা ফিরিয়ে দিয়েছি এই পরিমাণ টাকা তাকে ফেরত দেওয়ার পর আমার কাছে কিছুই না থাকায় আমি তার কাছ থেকে ফের এক লক্ষ চল্লিশ হাজার টাকা ধার করেছি যা দীপক বাবুর প্রাপ্য টাকা যদিও পুরো বিষয়টি তদন্ত সাপেক্ষ ঘটনায় তুষারকে কোর্ট নোটিশ পাঠিয়েছেন দীপক বাবু বলে জানান তিনি बीस से बाईस साल हो गया इससे मेरा दोस्ती था क्लास फ्रेंड था ये मेरा मेरा तो मैं बिजनेस करता था इसको जब भी सपोर्ट करना का पैसा का सपोर्ट होता था कोई भी सपोर्ट होता था तो मैं इसको हमेशा देता था पैसा तो ऐसे पैसा देते देते बहुत बल्क में पैसा हो गया ये मेरे को कभी वापस करता था कभी नहीं करता था तो ऐसे करके अभी ये जनवरी में मेरे को बोला कि मैं ये बागडोगरा छोड़ के जाने वाला हूँ और बागडोगरा छोड़ के जाने वाले जाने के साथ साथ मैं सारा का पैसा क्लियर करके ही जाऊँगा करके ऐसे बोला तो फिर इसे 20 साल का दोस्ती आप लोग समझ सकते हो 20 साल का दोस्ती कैसा होता है तो मैं इस पर अपने भाई से भी ज़्यादा भरोसा करता था तो इसको मैंने हिसाब दिया हिसाब में मैंने इससे एक ही बार जब थोड़ा पंगा हुआ था हिसाब में तो मैंने इससे एक बार ही एग्रीमेंट और चेक लिया जो तेरह लाख चालीस हजार का जो मैं आपको स्क्रीन पर अभी देता हूँ और एक एग्रीमेंट लिया एग्रीमेंट बनाया उसके बाद मैंने इसको पाँच सात लाख रुपए दिया जो दोस्ती में मैंने इसके माँ को भी बताया इसके वाइफ को भी बताया इवन इसने मेरा क्रेडिट कार्ड भी दो महीने पहले यूज किया बोला कि मैं को दे थोड़ी देर के लिए मैं वापस कर दूंगा क्रेडिट कार्ड से एक लाख रुपए इसने मेरा यूज़ किया वो भी पैसा मैं इससे पा रहा हूँ तो नियर अबाउट तेईस से चौबीस लाख रुपए इससे मैं पा रहा हूँ लेकिन मेरा एक्चुअल जो पैसा का एग्रीमेंट है वो तेरह लाख चालीस या चौदह लाख चालीस है और उसका चेक है मेरे पास उसके बाद में वो बोला कि मैं दे दूंगा करके पैसा मेरा किसी का डेथ हो गया है गुवाटी में वहाँ जा रहा हूँ वहाँ से पैसा दे दूंगा लेकिन उसने क्या किया कि रात को दो बजे बारह से दो बजे के बीच में जॉनी रोड लाइन बोल के एक ट्रांसपोर्ट है सामने में उस रोड लाइन को से ट्रांसपोर्ट में सामान बुक करके रात को दो बजे यहाँ से भाग गया और मेरे को बिना बताया जबकि मैं उस पर आग बंद करके भरोसा कर रहा था दस दिन तक तो मैंने छानबीन ही नहीं किया क्योंकि उससे फोन पर बात हो रहा था वो बोला मैं आ रहा हूँ पैसा दूंगा आ रहा हूँ दूंगा तो लास्ट में उसने उन्नीस तारीख का डेट दिया उन्नीस तारीख को जब उसने मेरा फोन उठाना बंद किया तो मैं सेंट्रल बैंक के मालिक जो है सुशांत शुभंकर घोष उनको फोन किया कि सर ऐसा ऐसा है आपका वो घर कब खाली कर रहा है तो उन्होंने बोला वो तो सात तारीख आठ तारीख को रात को दस ग्यारह बजे बारह बजे खाली करके चला गया वो तो मेरे को शक लगा उसके बाद से मैंने उस पे केस भी करना नहीं चाहता था क्योंकि वो दोस्त था मेरा इसलिए मैं उस पे भरोसा किया था फिर मजबूरन में जा करके मेरे को नोटिस निकाल करके उसको कोर्ट का नोटिस भेजना पड़ा बांदोगरा में था सर जी तब मैं बांदोगरा में तीन चार बार अपने मम्मी को लेकर के उनके घर पे गया अच्छा और उनको मैंने ये बात बोला कि सर अभी आपने जो मेरे को पैसे दिए थे वो मैंने आपको 2020 18 दिसंबर 2020 को आपने मैंने आपको मैंने पूरा पैसा बकाया आपका जो ओरिजिनल पैसा था मैंने पूरा का पूरा आपको वापस कर दिया है बस। उसका मेरे पास पूरा का पूरा एक लीगल एग्रीमेंट है सर जिसमें अच्छा। दीपक पंजियार का डॉक्यूमेंट है मेरा डॉक्यूमेंट है दोनों का साइन है और जो एग्रीमेंट बनाया है उसमें भी स्टाफ और एडवोकेट का साइन है सर जो मेरे को बोला कि ठीक है भाई तेरा ओरिजिनल पैसा होता है चौदह लाख चालीस हजार रूपए क्यूंकि मेरे पापा 2019 में एक्सपायर हो गए थे तब मैंने उसको बोला था की भाई अब मेरी दो दुकान नहीं है कमाई के लिए मेरे पास एक ही दुकान बची है कमाई के लिए अच्छा। तो मैं तेरा इंटरेस्ट नहीं दे पाऊंगा भाई अगर तेरे को एक्चुअल पैसा लेना है तो बोल मैं कहीं रेज से रेज करवा के किसी से मांग देरी करके मैं तेरे को दे दूंगा अच्छा उसने बोला हाँ ठीक है मेरे को मेरा चौदह लाख चालीस हजार रुपया ओरिजिनल पैसा है मेरे को मेरा वो पैसा दे दे वो पैसा जब मैंने उसको दिया बकायदा कैश दिया है उसका पूरा लीगल एग्रीमेंट मेरे पास पड़ा हुआ है सर तो चौदह लाख चालीस हजार रूपए उस दिन मैंने उसको बोला था कि भाई मेरे को कुछ पैसा उधार दे सकता है जिसमें मैं थोड़ा सा अपना काम कर सकूं क्योंकि अब तो तेरा ओरिजिनल पैसा सब क्लियर हो गया मेरे कुछ पैसा देने क्यूँकी मेरे पापा भी एक्सपायर किए हुए तो मेरे को कुछ एक डेढ़ लाख रूपये दे, तो दे ताकि मैं अपनी दुकान पे लगा के क्योंकि मेरी तो रिपेयरिंग की दुकान है तो मैं थोड़ा सा फोल्डर वोल्डर बैक्टिव उठा के अपना थोड़ा दुकान तो ठीक ठाक कर पाऊँ तो उसने मेरे को लाख दिया था अभी वो लाख को वो जो लाख रुपए लिखा आप देखिए जो सबसे आगे वाला बने वो ओवर किया हुआ है